महिंद्रा थार वर्सेस महिंद्रा ट्रैक्टर। तो थार वालों चैनल को सब्सक्राइब करो और ट्रैक्टर वालों वीडियो को लाइक करो। आज देख ही लेते हैं किसमें है कितना दम। तो थार की शुरुआत हुई थी 1945 में, वहीं ट्रैक्टर की शुरुआत हुई थी 1812 में। तो कम समय ज्यादा सक्सेस का पॉइंट मिला थार को। थार का इंजन है 2189 सीसी का, वहीं ट्रैक्टर का इंजन होता है 2730 सीसी का। तो ये पॉइंट मिला ट्रैक्टर। वैसे अगर आपका भी थार खरीदने का एक ड्रीम है तो चैनल को सब्सक्राइब करके यस कमेंट कर दीजिए। तो थार माइलेज देती है 15 से 16 किलोमीटर पर लीटर, वहीं ट्रैक्टर माइलेज देती है 8 से 10 किलोमीटर पर लीटर। तो ये पॉइंट फिर से मिला थार को। थार की ऑन रोड प्राइस है 14 से 19 लाख रुपए, वहीं ट्रैक्टर की ऑन रोड प्राइस है 3 से 5 लाख रुपए। तो ये पॉइंट फिर से मिला थार को। स्कोर 3-1। वैसे इन दोनों में से आपका फेवरेट कौन सा है कमेंट कीजिए। सो द विनर इज थार।